हैं बारिश की, जो मौसम की। पहली बात तो यह है कि मौसम अभी हम देख रहे हैं कहीं पे फ्लड हो रहा है तो कहीं पे कम बारिश हो रही है, तो क्या इसका क्या असर होगा भारत पर, भारत के जो महानगर है उन पर? देखिए, महानगरों पर तो कोई ख़ास असर नहीं होगा जी। आम आदमी, किसान, आम आदमी, गांव में बसने वाला आदमी जो है वो त्रस्त होगा। जी जी क्योंकि बिल्कुल। हमारा भारत जो है आज भी 72% गांव में बसता है। हमारे देश में किसान और मजदूर जो है वो आज भी गांव में रहता है, इसलिए सबसे ज़्यादा इफेक्ट। आपको याद होगा 3 हफ्ते पहले आप मुझे पूछ रही थी बारिश नहीं हो रही, क्या होगा? जी जी बिल्कुल। तो हमने बोला था कि बारिश इतनी होगी कि संभालनी मुश्किल हो जाएगी। हाँ। डेफिनेटली छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, बिहार, जी नोट करें आप, बिहार पर्टिकुलरली, बिहार से लगता हुआ नेपाल का इलाका, जी यहाँ पर अभी भी बारिश के जो आसार हैं इतने ज़बरदस्त हैं कि कुछ गांव जलमग्न होते हुए दिखाई देते हैं। कहाँ और गुजरात में आज भी सेना जो है रोज़ 3 से 4 हज़ार लोगों को बाढ़ के पानी से बाहर निकालती है। तो डेफिनेटली महाराष्ट्र में भी कुछ इलाकों में वो इलाके यहाँ पर कभी बाढ़ आने के योग ही नहीं बने। अच्छा। कोल्हापुर जैसा इलाका, कोल्हापुर से शोलापुर की तरफ रोड जो जाती हैं, शोलापुर से फिर परबनी या परली वैजनाथ, मतलब मराठवाड़ा मराठवाड़ा में भी इस तरह का वातावरण बनेगा कि डेफिनेटली कहीं ना कहीं आप देखेंगे कि लोगों को त्रस्त होना पड़ेगा। मगर एक सुंदर, एक बढ़िया समाचार ये है कि महाराष्ट्र में ही नहीं पूरे भारत में पानी की किल्लत से आम आदमी जो है वो मुक्त हो जाएगा, उसको राहत मिलेगी। राहत मिल गई है।